सो आज मैं राइड करने वाला हूँ ऑल न्यू ब्लैक एडिशन स्टेल्थ ब्लैक रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350। तो गाइज़ अभी हम मम्मी के स्कूल देखने जा रहे हैं जहाँ पे मम्मी ने पढ़ाई करी है अपनी पूरी। सो हेलो गाइज़, वेलकम बैक टू आवर चैनल। तो आज मैं राइड करने वाला हूँ ऑल न्यू ब्लैक एडिशन स्टेल्थ ब्लैक रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 जो कि आपके सामने है। और आज मैं अपने नानी के घर जा रहा हूँ और साथ में मम्मी भी जा रही हैं, सामने खड़ी हैं। तो चलो राइड को शुरू करते हैं। तो गाइज़ अभी फ्यूल अप करा लेते हैं बुलेट को जल्दी से, फिर चलते हैं आगे। तो गाइज़ अभी हमने फ्यूल अप करा लिया है बुलेट में और अभी आप देख सकते हो 3 डंडियाँ आ गई है इसमें। तो चलो अब चलते हैं, देखते हैं पेट्रोल भी कितना खाती है। अभी इसकी रीडिंग है 572.5 पर। देखते हैं कितने किलोमीटर चलती है और कितना पेट्रोल लगता है इसमें। गाइस अभी हम लोग हैं गुराड़ी में, छोटा सा गांव है। तो गाइज़ अभी हम लोग जो है NH11 पे जा रहे हैं, ऊपर NH11 क्रॉस करेंगे और भोजपुर होते हुए जाएंगे गौहरगंज। तो NH11 होते हुए भी अब्दुल्लागंज से होते हुए रास्ता है, बट हमें कुछ रिश्तेदारों के यहाँ जाना है, इसलिए अभी हम लोग ये वाले रास्ते से जा रहे हैं, शॉर्टकट से। ये मंदिर कितना प्यारा बना है।
तो गाइस ये रास्ता थोड़ा सा ख़राब रहने वाला है, तो मैं थोड़ी सी देर रिकॉर्ड करके मैं फिर वीडियो रोक लूँगा ताकि आपको अच्छी रोड भी दिखा सकूँ। तो गाइस अभी हम लोग बंगरसिया आ गए हैं। अब यहीं से भोजपुर के लिए भी रास्ता जाता है और गौहरगंज के लिए भी, तो चलो चलते हैं। तो गाइज़ अभी हम मम्मी के स्कूल देखने जा रहे हैं जहाँ पे मम्मी ने पढ़ाई करी है अपनी पूरी। तो चलो देखते हैं कैसा है। मम्मी कह रही अब तो वो बंद हो चुका है, बट लेट्स चेक। किधर किधर ये है। तो गाइस इसमें मम्मी ने पढ़ाई कंप्लीट करी है अपनी। ओके यहाँ पे मम्मी गेम्स खेलती थी। और अभी हम लोग गौहरगंज में हैं, तो आप चेक कर सकते हो लुक।